राजस्थान में खांसी की सिरप पीने से होने वाले मौतों का सिलसिला थमने का नाम बिल्कुल नहीं रह रहा है। आज भी चूरू से जयपुर लाए गए एक 6 वर्षीय किशोर को मृत घोषित कर दिया गया है और परिवार का दावा है कि सरकारी हॉस्पिटल से मिली सिरप पिलाई गई थी और इसके बाद से उसकी तबीयत बिगड़ गई। इससे पहले 2 भरतपुर और एक सीकर से भी मृत घोषित किया चुका है और इन सभी को सरकारी हॉस्पिटल से ही सिरप पिलाई गई थी। इसके बाद नहीं बच सके हैं। दावा यह भी किया जा रहा है कि सिरप पीकर बीमार पड़ने वाले बड़ी संख्या में जो हॉस्पिटल अभी भी पहुंचते दिखाई दे रहे हैं। वहीं सरकार ने ऐसे दावों को बेबुनियाद बताया है और जोधपुर में बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चिकित्सा मंत्री गजेंद्र सिंह खींवसर ने कहा कि यहाँ पर जो भी यहाँ पर सिरप पीने की वजह से सिलसिले सामने आ रहे हैं उनकी कमेटी बनाकर जांच कराई जाएगी और दावा किया कि 2 बार जांच कराई जा चुकी है, एक बार और कमेटी बनाकर जांच करवाई जाएगी। बताया जा रहा है कि पहला जो यहाँ पर अपडेट आया था वो 18 सितंबर को भरतपुर जिले से निकल कर आया था। वहां पर एक परिवार के 4 से 5 जो छोटे मोटे किशोर थे उनको खांसी जुकाम की यह सरकारी हॉस्पिटल से दवाई पिलाई गई थी, जिसके दौरान बताया जा रहा है कि सम्राट और तेजा दोनों के दोनों 2-2, 3-3 वर्ष के हैं और इनको मृत घोषित कर दिया गया है। और इसी प्रकार आज चौथा मुद्दा भी देख सकते हैं यहाँ पर निकल कर आ चुका है। लेकिन बताया जा रहा है कि इस वाले मामले को लेकर नेता प्रतिपक्ष टीकाराम जूली ने कहा कि स्वास्थ्य विभाग वेंटिलेटर पर है और आज दिन में दवाइयों की जरूरत है और वो खरीदी नहीं जा रही हैं और जो स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हैं उन्हें मुफ्त में बांटा जा रहा है। जूली बताया जा रहा है कि झुंझुनू दौरे पर हैं आज और वहां से उन्होंने ये कई सारे देख सकते हैं यहाँ पर अपडेट अपने यहाँ पर निकाल कर दिए और उन्होंने ये भी कह दिया कि पेंशन योजना से लेकर स्वास्थ्य तंत्र तक अब सब कुछ चरमा गया है और लेकिन मुख्यमंत्री राजनीतिक कार्यक्रमों और दिल्ली दौरे में पूरी तरह से व्यस्त हैं। राजस्थान में स्वास्थ्य सेवाएं वेंटिलेटर पर हैं और जितने भी यहाँ पर बैन की गई दवाइयां हैं उनको यहाँ पर लगातार बांटा जा रहा है फ्री में और यह सरकार की एक बड़ी लापरवाही है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं कई बड़े मुद्दे उछल रहे हैं इस खांसी की सिरप के ऊपर, लेकिन अभी तक भी इसका कोई निपटारा नहीं हो सका है। तो दोस्तों बड़ी खबर थी, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करते हुए कमेंट में एक बार जरूर अपनी राय दें।